क्या होता है सर? खांसी जब आता है ना तो सिर मेरा बहुत भारी रहता है। सिर बहुत भारी रहता है। और आंखों में क्या दिक्कत है? बचपन से ऐसी लेंस लगे हैं। देखिए यहाँ लिखा है भारती जी, आपके ऊपर तंत्र क्रियाएं हैं, आपके आंखों के ऊपर भी तंत्र क्रिया की गई है, जिस वजह से आंखों में दिक्कत है। आपकी सेहत खराब रहती है, पेट में दर्द है, सर भारी रहता है। आप यहाँ पर खांसी से मुक्ति की कामना लेकर आए हैं, खांसी के रोग की परेशानी से मुक्ति चाहते हैं। कृपा होगी, आशीर्वाद है। ये मंत्र रोज जाप करना है, ठीक है। तिल के तेल का दीपक घर में लगाना है और 21 बार पेशी पे लाना है। अभी काट होगा थोड़े टाइम में।